मॉनसून का सीजन है तो आज रेसिपी नहीं एक नुस्खा शेयर होगा और वो भी कोल्ड और कफ के लिए। उसके लिए लेंगे हम बेसन और ऐड करेंगे उसमें घी। अच्छे से इसे भूनेंगे लाइट ब्राउन होने तक। फ्लेम को रखना है यहाँ पर एकदम लो और फिर इसमें डालेंगे हम बादाम, उसे भी हल्का सा भून लेंगे। फिर इसमें जाएगा काली मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, सॉल्ट का पाउडर। ये तीनों ही चीजें गले के लिए बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी और अच्छे से इसे पका लेंगे। हल्का सा गाढ़ा हो जाएगी, फिर इसमें ऐड करेंगे चीनी और फिर चीनी को भी अच्छे से पका लेंगे, जिससे कि खाने से गले को बहुत ही ज्यादा आराम मिलेगा और आराम मिलेगा हमारे सर्दी जुकाम को भी। लेकिन इस बात का जरूर ध्यान रखना है कि इसको खाने के बाद पानी नहीं पीना है। तो इस बार जब आपको सर्दी जुकाम हो तो इस नुस्खे को जरूर ट्राई कीजिएगा।